एसएससी स्टेनो 2022 का जो स्किल टेस्ट है जो 15-16 को होना था वो कंप्लीट हो गया है। और इसी के साथ कई सारी प्रॉब्लम्स हैं जो स्टूडेंट को सामने आई हैं, जिसमें जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम थी वो साउंड की रही है इस बार। क्योंकि इस बार जो एसएससी ने स्किल टेस्ट लिया है वो प्रॉपर एक जो मेन जोन होता है एसएससी का वहाँ पर ना लेकर हर जो एरिया है, हर जो सिटी है वहाँ पर इसका जो एग्ज़ाम है वो कंडक्ट कराया है। इस वजह से जो स्पीकर हैं उनकी जो प्रॉब्लम है वो वाकई में रही है। और उससे भी ज़्यादा हमारे सेंटर पर तो इतनी प्रॉब्लम रही थी कि बच्चों ने प्रोटेस्ट कर दिया था और उसके बाद वो बाहर भी चले गए थे, एग्ज़ाम सेंटर से ही बाहर चले गए। और पता नहीं फिर उनके बाद उनका पेपर हुआ कि नहीं, लेकिन हमारे जो हम हॉल में बैठे थे उसमें से 50 अगर बच्चे होंगे तो उसमें से समथिंग आधे बच्चे तो बाहर ही निकल गए, क्योंकि वाकई में जो साउंड क्वालिटी थी वो वाकई में बहुत पुअर थी। तो वहाँ पर बहुत चिल्ला चौंट, मतलब बहुत हो हल्ला भी हो गया था, काफ़ी कुछ दिक्कतें आई थी। लेकिन फिर बाद में खैर एसएससी को पेपर तो कराना था तो सारी चीज़ें हो गई। लेकिन प्रॉब्लम तो वाकई में रही है साउंड की प्रॉब्लम, इसका तो कोई मतलब वो नहीं है, क्योंकि एक जगह नहीं हर जगह से जो सेंटर है वहाँ से ज़्यादातर जो प्रॉब्लम है वो साउंड की बताई गई थी। और हमारे जो एग्ज़ाम सेंटर है वहाँ पर हम जब गए थे एग्ज़ाम देने तो वहाँ पर क्या है, फर्स्ट सेकंड एंड थर्ड रो, ओनली जो थर्ड रो है वहाँ तक आवाज़ इतनी थी कि सुनाई दे रही थी और थोड़ा थोड़ा समझ में आ भी रहा था। लेकिन फोर्थ और फिफ्थ जो 6 लाइन थी हॉल में उनको तो बिल्कुल भी सुनाई नहीं दे रहा था। तो जो मतलब प्रोटेस्ट किया गया है बच्चों का वो उन्हीं के द्वारा किया गया है। और उनको फिर क्या है बाद में किसी दूसरे हॉल में शिफ्ट कर दिया गया होगा, ये तो उन्हीं को मालूम। लेकिन अब ये तो हो गया स्किल टेस्ट की बात। अब जिन बच्चों का स्किल टेस्ट नहीं हो पाया है वो अगर अपना स्किल टेस्ट नहीं दे सके हैं या कोई और प्रॉब्लम है तो वो सारी चीज़ें तो एसएससी देखेगी। आप उनको अगर नोटिस लिखेंगे या कुछ भी लिखेंगे, आपको जो प्रॉब्लम है वो तो बच्चों ने किया ही होगा ज़रूर, नोटिस वगैरह। लेकिन जो जिनको लगता है कि वाकई में उनकी जो स्किल टेस्ट की जो प्रॉब्लम है वो रही है, ज़्यादा हो ना पाया है उनको यकीन है कि शायद नहीं हो पाएगा, तो अब उनको ज़रूरत है कि वो इन सब के साथ में अपनी 2023 की तैयारी भी स्टार्ट कर दें, क्योंकि ज़रूरी है। एसएससी हर बार ऐसा नहीं करता, कभी कभी प्रॉब्लम हो जाती है, लेकिन इस बार कुछ ज़्यादा ही साउंड की प्रॉब्लम रही, क्योंकि साउंड की प्रॉब्लम तो हर बार सुनने में आती है लेकिन इतनी नहीं आती जितनी इस साल आई है। तो अब जो बच्चे स्किल टेस्ट में या उनको लगता है कि वो नहीं हो पाए हैं वो अब अपनी 2023 की तैयारी स्टार्ट कर दें अभी से। आप अगर एसएससी की जो स्टेनो की प्री की तैयारी करेंगे तो आपके पास अभी से भी लगभग 6 महीने हैं, क्योंकि अगस्त में आपका नोटिफिकेशन आएगा और नोटिफिकेशन के बाद भी नवंबर में जाकर आपका पेपर होगा। यानी कि नवंबर, अगर आप अगस्त तक भी जोड़ते हैं नोटिफिकेशन तक तो आपके पास टोटल 6 महीने हैं इस महीने के बाद से। तो अगर आप तैयारी करना चाहें तो कर सकते हैं, काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी रहेगी और इस बार और अच्छे से करने की कोशिश कीजिएगा। बाकी अगर आपको कोई भी डाउट रहे किसी भी सब्जेक्ट में, स्ट्रेटजी आपको जाननी हो या किसी भी तरह की कोई भी अगर आपको हेल्प हो, क्योंकि मैंने एसएससी का पहली बार में ही फर्स्ट अटैम्प्ट में जो है वो प्री क्वालिफाई किया है और देन मेरा ये पहली बार ही स्किल टेस्ट का पेपर था। तो मेरा तो खैर स्किल टेस्ट भी ठीक ठाक ही गया है और ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं आई थी, क्योंकि हम क्या फर्स्ट रो में ही बैठे थे तो हमारे पास जो साउंड क्वालिटी है वो इतनी ख़राब नहीं थी। हालांकि सुनने में आया था अच्छे से, लेकिन जो पीछे बच्चे बैठे थे ना हमारे, उनको ज़्यादा प्रॉब्लम थी, इसलिए उनको बाहर किसी दूसरे हॉल में शिफ्ट कर दिया गया होगा। तो मेरा तो जो है स्किल टेस्ट भी काफ़ी ठीक गया है, ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं आई थी। लेकिन जिन बच्चों का नहीं गया है उनको अगर कोई भी डाउट है या उनको तैयारी करनी है आगे प्री की तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। आपको जो भी प्रॉब्लम है रीजनिंग से लेकर, जीएस से लेकर या इंग्लिश से लेकर, तो मैं उन पर बारी बारी से क्या है स्ट्रेटेजी की वीडियो बना दूंगा अगर आप चाहेंगे तो। और उसी के साथ अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर पूछिएगा। जो एसएससी ने किया है उसके लिए तो बच्चे उनको नोटिस कर ही रहे हैं, बाकी एसएससी अगर प्रॉब्लम रही होगी तो ज़रूर से आपकी जो प्रॉब्लम है उनको सुनेगा और उसके बाद उसको अगर कुछ एक्शन लेना होगा तो वो कर देगा। जो भी कैंडिडेट्स जिन्होंने स्किल टेस्ट दिया है अगर उनको लगता है कि वाकई में शायद नहीं हो पाएगा, अगर ये प्रोटेस्ट ख़त्म भी हो जाए तो भी नहीं हो पाएगा, तो उनको 2023 की तैयारी अभी से शुरू कर देनी चाहिए। इसी के साथ वीडियो को करते हैं अंत, और अगर कोई भी डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बताना। और उसके साथ अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिएगा।